सो स्टूडेंट स्क्रीन इज विजिबल टू यू स्टूडेंट? यस सर। ओके गुड। माय यस सर एंड माय वॉइस इज क्लियर? यस सर। ओके सो इन द लास्ट क्लास वी हैड ओके जस्ट टर्न ऑफ योर माइक स्टूडेंट, टर्न ऑफ योर माइक एंड टर्न ऑफ योर कैमरा। ओके सो इन द क्लास सर ओके आरोस टर्न ऑफ योर माइक एंड टर्न ऑफ योर कैमरा। सो इन द लास्ट क्लास वी हैड डिस्कस अबाउट द मेटल्स नॉन मेटल्स एंड सम मेटलॉइड्स। ओके सो आई थिंक यू ऑल नो व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन द मेटल्स नॉन मेटल्स एंड द मेटलॉइड्स। मेटल्स वी जनरली क्लासीफाई देम ऑन द बेसिस ऑफ फ्यू प्रॉपर्टीज एंड व्हाट वाज द प्रॉपर्टीज लाइक द सोनरस मेटलॉइड्स डक्टाइल एंड एक्सेट्रा दैट वाज द प्रॉपर्टीज ऑफ द मेटल्स एंड हाउ वी क्लासीफाई द नॉन मेटल्स those substances which do not show any metallic properties like they will not be lustrous, they will not be sonorous, they will not be ductile and they will not be malleable. Okay and there are some certain metals or some certain substances which show the properties between metal and non-metals that will be known as the metalloids. Okay so we had discussed this in the last class and now we will be discuss about the some physical of the metal and sorry physical properties of metal and the non metal. So one by one we will be discuss some properties of the metals. सबसे पहले हम metals को ही discuss करते हैं. So physical properties of the metals. So first is you will be see the malleability. The malleability means malleable plus ability. Or we can say those properties which allow to metals to convert into a thin sheet. If we will beat any metals, it will be convert into a thin sheet when with the hammers. Okay, so if a metals will be convert into the thin sheet, that will be known as the malleables, and that is the properties only found in the metals. Okay, it's clear to you? Now we will be see the second is there is a definition is given. The properties which allow to the metals to be the hammer into the thin sheet and that will be known as the malleability. Okay, I think it's clear to you. You know that like the gold, silver, they are the best malleable substance. Most of the utensils, most of the jewelries, they are made by the metals because they have these properties and other substance cannot be melt. Like the coppers, okay, like the aluminium, irons, they are generally used in the making of utensils. So jitne bhi hamare utensils hote hain unke andar malleability properties hoti hai aur yahi properties unko allow karti hai unko flexibility dene ke liye, yani ki unko hum sheet ke form mein convert kar sakte hain. Okay so now you will be see if you will compare the both substances there the non metals and non malleables, meaning malleable substance will be the metal substance will be the malleables, non metal substance will be the non malleables. And non metal substance are brittles. What are the opposite of the malleables? The opposite of malleables is brittle. The meaning of brittles, it cannot be beaten into the thin sheet. If we will apply or if we will beat by the hammers, it will be break down into the small pieces. So we can say if we will break down or if we will beat any non-metals, so it will be break down into the small piece, but the metals will not be break down. It will be convert into a thin sheet. Okay. So there are some certain example of the non-metals. You will be see the carbons is a non-metals. And that are generally found in the charcoal, coke, graphite, and diamond. These are generally made by the carbons. Charcoals, coke, graphite, and diamond. Coal is also made by the carbons. If you will see your pencils, there is a black substance is present in theirs. जिससे हम लिखते हैं. Okay. If you will know that these substance is known as the graphite, and that are made by the carbon substance. So we can say if you will be beat up. This carbon of the pencils, so it will be break down. It will not be convert into the malleable or thin sheet. Is it clear to you? So why we call
द नॉन मेटल सब्सटेंस आर ब्रिटल. अगर आप इसको बीट करोगे तो क्या होगा, ये ब्रेक डाउन हो जाएगा छोटे छोटे पीस के अंदर, ना कि ये थिन शीट के अंदर कन्वर्ट होगा. सो दिस प्रॉपर्टीज यानी कि द ब्रेक डाउन नॉन ब्रेक डाउन ऑफ द मेटल्स दैट विल बी नोन एज द मैलेबिलिटी. अगर हम उसको बीट कर रहे हैं तो वो टूटेगा नहीं, वो बाकी काफी बारीक यानी कि थिन शीट के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा. सो आई थिंक इट्स क्लियर टू यू. नाउ वी कैन मूव ऑन द नेक्स्ट. इज देयर एनी डाउट, यू कैन राइज योर हैंड. ओके स्टूडेंट, माई वॉइस इज ऑडिबल टू यू? Okay. Yes, sir. Yes, sir. Good. So second one, you will be see the ductility, the meaning of the ductility or ductilities when a metals can be drawn into the wires. So that is the ability present only the metals. If we will stretch them, they will be convert into the thin form of the wires. Okay. जो भी हमारी wires की form होती है, thin stretch हो जाते हैं. और इसी properties को हम क्या बोलेंगे? Ductilities. Most of the gold and silvers among the all metals, they are the highly ductile. अगर मैंने आपको 10 ग्राम मेटल्स दिया, एक आयरन दिया और मैंने आपको गोल्ड दिया, तो सबसे ज्यादा जो डक्टाइल होता है वो हमारे क्या होते हैं? गोल्ड एंड सिल्वर. द मीनिंग ऑफ डक्टाइलिटी, वी कैन ड्रॉ द वेरी फाइन थ्रेड ऑफ द दिस मेटल्स गोल्ड एंड सिल्वर. सबसे बारीक जो हम थ्रेड है वो हम किसका बना सकते हैं, जो वायर है वो हम गोल्ड और सिल्वर का. ओके स्टूडेंट, टर्न ऑफ योर कैमरा. शुभम, यू कैन टर्न ऑफ योर कैमरा. सो आई थिंक यू गेट द मीनिंग. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ डक्टिलिटी? व्हेन ए मेटल्स कैन बी ड्रॉन इनटू द वायर फॉर्म. ओके, सो जो गोल्ड है, जो सिल्वर है, उनके सबसे बारीक वायर्स में हम कन्वर्ट कर सकते हैं, उनके अंदर ज्यादा डक्टिलिटी होती है. ठीक है, यानी कि हम बोल सकते हैं कुछ मेटल्स जिसके अंदर ज्यादा डक्टिलिटी है उसको हम ज्यादा थिन कर सकते हैं, कुछ के अंदर कम होती है तो वो जनरली मोटे वायर्स के अंदर ही कन्वर्ट होते हैं. तो जिनमें से हमारे गोल्ड और सिल्वर ज्यादा है, पहले यानी कि अभी तो नहीं, जो फोर्थ जनरेशन कंप्यूटर्स आते थे तो वहां पर एक गोल्ड की चिप्स लगी होती थी, एक पेंटियम चिप्स लगी होती थी, तो वहां पर हमारा एक पेंटियम मेटल्स होता है और एक गोल्ड भी यूज किया जाता था, तो उनको वायर की फॉर्मेशन के लिए काफी ज्यादा यूज किया जाता था क्योंकि वहां पर ज्यादा वायर होते थे और हमें काफी थिन वायर्स चाहिए होता था, तो थिन वायर्स हम गोल्ड का ही बना सकते थे. तो ओके, जो हमारी प्लेट्स बनी होती थी वहां पर हम गोल्ड के वायर को ही यूज क्या करते थे. आज की डेट में नहीं, बट जो फोर्थ जनरेशन थर्ड जनरेशन के कंप्यूटर थे उनके अंदर ऐसा था. ओके, सो आई थिंक यू गेट द मीनिंग्स. दोज प्रॉपर्टीज विच अलाउ द मेटल्स टू ड्रॉन इन टू द वायर्स दैट विल बी नोन एज द ductility. If I talk about the non-metals, non-metals are the non-ductile. They cannot be convert into the wire form. If we will be stretch them, they will be easily break down. Okay? अगर हम उनको stretch करेंगे तो वो break down हो जाएंगे. So metals, sorry, non-metals, neither the malleable nor the ductile. I think it's clear. If you have any question, you can raise your hand. Is clear to you? Okay. Yes, sir. Good. Yes, sir. Good. Now we will be see the third properties of the metal. You have to remember all these properties. Okay. मैं सभी properties से कुछ ना कुछ related questions दूंगा, आपको याद होने चाहिए. You will be see the conductivity. The meaning of conductivity, the ability to conduct, the ability to pass out. Pass out of heat and electricity. So we can say the conductivity is a property of the metals which allow them to pass the heat or electricity, which allow to conduct them heat and electricity. तो हम दोनों के लिए allow कर रहे हैं. कुछ substance होते हैं जो heat को easily conduct कर लेते हैं तो हम उसको बोलते हैं heat conductors. कुछ substance जो electricity को conduct करते हैं उसको बोलते हैं हम electric conductors. Okay, and जिसके अंदर दोनों properties होती हैं उसको हम बोल देते हैं conductors. So you will be see most of the utensils जो हम use करते हैं घरों में, आपने देखा होगा जो भी हम बर्तन use करते हैं ज्यादातर किसके बने होते हैं, वो मेटल्स के बने होते हैं. एंड द रीजन ऑफ व्हाई वी यूज द मेटल इन मेकिंग ऑफ द यूटेंसिल्स, बिकॉज दे कैन इजिली एब्जॉर्ब द हीट, दे कैन इजिली पास द हीट. जो हमारा हीट है यानी कि जो बर्नर से, वो मेटल्स के डाउन साइड है, बट जो हमारा मेटल से वो नीचे से हीट को क्या करेगा, एब्जॉर्ब करेगा, और एब्जॉर्ब करने के बाद उसको पास करेगा. जो फूड सब्सटेंस है वहां तक हीट कैसे पहुंची, क्योंकि मेटल्स ने अलाउ किया.
अगर मेटल्स अलाउ नहीं करेगा तो नीचे की हीट नीचे रहेगी, ऊपर की हीट ऊपर, तो यानी कि नहीं पास होगी, ऊपर टेम्परेचर्स नहीं बढ़ेगा, खाना नहीं बनेगा। सो जनरली जो यूटेंसिल्स होते हैं, मोस्ट ऑफ द सब्सटेंस हम ज्यादातर मेटल्स के ही यूज करते हैं, क्योंकि ये हमारे हीट के और इलेक्ट्रिसिटी के कंडक्टर्स होते हैं। तो हम बोल सकते हैं मोस्ट ऑफ द वायर्स, मोस्ट ऑफ द क्या, ऑलमोस्ट ऑल वायर्स इज मेड बाय द मेटल्स। ओके, सो आई थिंक इट्स क्लियर टू यू। डू यू हैव एनी क्वेश्चंस स्टूडेंट? नो सर। ओके, सो हियर यू विल बी सी एन एक्टिविटी इज गिवन इन दिस। सो बल्ब इज ग्लोइंग, व्हाई बल्ब इज ग्लोइंग? बिकॉज दिस वायर इज मेड अप बाय द मेटल्स। माय वॉइस इज ऑडिबल टू यू? यस सर। एक बार लास्ट वाली लाइन बता दो। लास्ट वाली वेयर यू कैन मार्क ऑन देयर, सिल्वर इज द बेस्ट मार्क। आपकी स्लाइड में ऑप्शन आ रहा होगा, आप मार्क कर सकते हैं यहाँ पर। यस सर। विच लाइन्स? डक्टिलिटी, कंडक्टिविटी, मैलेबिलिटी? कंडक्टिविटी सर। डक्टिलिटी। डक्टिलिटी मीन्स द एबिलिटी ऑफ द मैटर। यस, द एबिलिटी ऑफ द मेटल्स टू कन्वर्ट इन टू द थिन वायर्स। ओके, जो वायर्स के अंदर एबिलिटी होती है कन्वर्ट करने की, दैट विल बी नोन एज द डक्टिलिटी। एंड कंडक्टिविटीज यानी कि हीट और इलेक्ट्रिसिटी को पास करने की एबिलिटी, दैट विल बी नोन द कंडक्टिविटी। एंड थर्ड वन क्या हमने पढ़ा था? मैलेबिलिटी मीन्स द एबिलिटी ऑफ ए मेटल्स टू कन्वर्ट इन द मैलेबल। मैलेबल का मीन्स होता है शीट, यानी कि शीट की फॉर्म में कन्वर्ट होने की एबिलिटी, that is known the malleability. Is it clear student? Yes sir. Okay, so here you will be see, yes sir, here you will be see we have used a battery there and a bulb. Okay, so these connected by a wires. So generally these wire is made up by the metals, because if we will not use the metals, so electricity will not be passed through them. So electricity will pass only metal foils. So we can use a metal foils. अगर हमने metal foil को use करा और उसके wire को दोनों तरफ से connect कर दिया, तो यानी कि इसमें से electricity pass होगी और bulb glow करेगा. If we take instead of the metal foil, we use a wooden block. So definitely wooden is a non-metal substance. It will not allow to pass the electricity and bulb will not be glow. Okay, it's clear to you, student? Yes, Anunay, do you have questions? No, sir. Okay, so now we are moving on the next. You will be see the metals are the good conductor of electricity, while non-metals are the poor conductor of the electricity. The meaning of poor, they are insulator. The meaning of insulator, they will not conduct any kind of the electricity. Poor ka meaning hi wahi hota hai. Okay, insulators, that are the another name of the poor conductor. It's clear? Yes, sir. Good. So there are some exceptions. You have to remember that. Kuch exceptions bhi hote hain jo hum yahan par padhenge saath saath. All non-metals are not the poor conductor of heat. What I say? All non-metals are not the poor conductor of heat. For example, we know that the graphite is made up by the carbon. If you will see here, graphite is made up by the carbon substance. And carbon is non-metal. So according to this, graphite should be a non-conductor, poor conductor. But actually graphite is a good conductor. Graphite is present in our pencils. Jo pencils mein present hota hai, black substance, that are the graphite. And this is made up by the non-metals, but it is a good conductor. So we can say this is the exceptions case. So yahan par ek exception se ki graphite bhi गुड कंडक्टर होता है, बल्कि ये नॉन मेटल होता है. ओके, यू विल बी सी वॉटर भी होता है ना? यस, वॉटर. यस, वॉटर इज ऑल्सो ए गुड कंडक्टर. ओके, लिसन, वॉटर इज ऑल्सो ए गुड कंडक्टर इफ इट इज फाउंड इन द इम्प्योर फॉर्म. अगर वो इम्प्योर फॉर्म में है, देन वी विल बी से दैट इज ए गुड कंडक्टर. But if we take the pure form of the waters,
अगर हम बिल्कुल प्योर फॉर्म ऑफ वाटर लेंगे तो वो हमारा गुड कंडक्टर नहीं होता है. ओके, उसके पीछे रीजंस आते हैं कि जो वाटर की जो मॉलिक्यूल्स होता है उसमें इलेक्ट्रिसिटी पास करने की एबिलिटी नहीं होती है. अगर हम उसके अंदर कोई इम्प्योरिटी ऐड कर देते हैं तब वहां पर हमारा क्या होता है, इलेक्ट्रिसिटी पास होती है. ठीक है, वहां हम थोड़ा सा हायर क्लास में पढ़ेंगे, नाइन्थ क्लास के अंदर, कि वो किस तरह से अलाउ करता है चार्जेस को, इलेक्ट्रॉन्स को, जो भी होता है. ओके, सो यू हैव टू रिमेम्बर वाटर हमारा कैसा है, जनरली कंडक्टर्स हम उसको क्यों मानते हैं, क्योंकि हमारे पास ज्यादातर वाटर्स क्या है, हमारे पास डर्ट वाटर है, मिनरल्स आयनाइज, यानी कि मिनरल्स उसके अंदर प्रेजेंट है. अगर मिनरल्स प्रेजेंट होंगे तो वो गुड कंडक्टर होगा. ओके, सो इट्स क्लियर टू यू? यस सर. सो यू विल, ओके, सो यू विल बी सी द सेकंड एक्सेप्शन, डायमंड. डायमंड इज अ नॉन मेटल बट इट इज अ गुड कंडक्टर ऑफ द हीट. ग्रेफाइट इज अ नॉन मेटल बट इट इज अ गुड कंडक्टर ऑफ द electricity, heat, and that is the good conductor of the heat. So we have already, we have taken the two example which are the exceptions of the conductor of heat and electricity. ये आपको याद रखने, क्योंकि papers में exceptions ही पूछे जाएंगे. ये सबको पता होता है, metals हमारे good conductor, non-metal poor conductor, but exceptions you have to remember that. Is it clear? Yes, sir. Good. And I am expecting you all know it very well. Now we are moving on the next properties that are known as the luster. You will be see here that are the another properties of the metals, luster, and that is known as the lustrous. The meaning of lustrous, shiny. We know metals have a shiny appearance. वो काफी ज़्यादा चमकदार होते हैं. If you will be compare the two objects. Like a one metals and another is non-metal. So which one has a more shiny in the metal substance? Metallic lustres का meaning क्या होता है? चमक. Okay, shine करना. Like the non-metals, they are non-lustres. Non-lustres का meaning क्या होता है? Dull. The appearance, they have a dull appearance. They have not the shiny appearance. Okay. So I think you get the meaning. जितने भी metals हैं हमारे क्या होते हैं सबकी? Shiny appearance होती है, and that's why we are using in making of the some ornament. So you will be see there are some exceptions. यहाँ पर भी exceptions आपको देखने को मिलेंगे जो सबसे अलग हैं. For example, the iodine. You will be see the iodine is a non-metal, but it is a luster property. Show it will be show the luster property. इसकी shining surface होती है, चमक होती है इसके अंदर. But iodine क्या है? Non-metal. Is it clear? That is the exceptions in the luster property of the metal. Okay. Is there any doubt? No, sir. Now we are moving on the next properties that is known as the strength. I think you know that the meaning of strength, strongness, powerness. Okay. Kaun kitna zyada strong se. So if we will compare the both substance, metal and non-metals. So we can say which one will be the more strong? Yes. Someone tell me. Raise your hand, student. अगर जिसको पता है कि कौन ज्यादा स्ट्रॉन्ग होता है. Yes, Arush. Which one is the more strong, metal or non-metals? Arush, do you know? Metals. Yes, good. Metals are the good strong, or we can say they have a usually high tensile strength. The meaning of the high tensile strength, they have a properties. Which can be highly tensile, यानी कि ये काफी ज्यादा टेंसाइल का मीन होता है टेंशन. टेंशन का मीनिंग होता है तनाव. ओके, अगर इसको हम कितना भी ज्यादा खींचें या ज्यादा प्रेशर्स लगाएं तो वो एबिलिटी ज्यादा, यानी कि ज्यादा होल्ड कर सकते हैं प्रेशर्स को, ज्यादा होल्ड कर सकते हैं वेट को. इसीलिए हम इनका यूज करते हैं मेकिंग ऑफ द ब्रिज, मेकिंग ऑफ द पुल. ओके, तो जितने भी हम बनाते हैं ये हम किसके मेटल्स हम ज्यादा यूज करते हैं, क्योंकि उनके अंदर हाईली टेंसाइल स्ट्रेंथ होती है. एंड द वेरी हाईली टेंसाइल स्ट्रेंथ इज प्रेजेंट इन द आयरन मेटल. तो सबसे ज्यादा टेंसाइल कौन हुआ? आयरन. सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग कौन हुआ? आयरन. एंड दैट्स व्हाई वी आर यूजिंग इट इन द मेकिंग और इन द कंस्ट्रक्शन ऑफ ब्रिज, रेलवे, बिल्डिंग, ग्रेडर्स, मशीन्स. ऑल द मशीन्स आर मेड बाय द आयरन सब्सटेंस बिकॉज दे हैव ए हाईली टेंसाइल एबिलिटी. तो ये इजिली ब्रेक नहीं होता है. रेल का वेट कितना होता है? बट जो रेल की जो पटरी होती है
ठीक है, वो उसके वेट को होल्ड कर सकती है, एबिलिटी होती है उनके अंदर, क्योंकि वो काफी स्ट्रॉन्ग होती है. इफ यू विल बी सी द नॉन मेटल्स दे आर नॉट द स्ट्रॉन्ग. व्हाट हैपेंड टू देयर? यू विल बी सी द नॉन मेटल्स आर द नॉट स्ट्रॉन्ग, दे हैव अ लोअर टेंसाइल स्ट्रेंथ. तो यानी कि ये काफी इजिली ब्रेक हो जाते हैं. ज्यादा वेट रखोगे, ज्यादा प्रेशर सप्लाई करोगे, देन इट विल बी ब्रेक आउट. इज इट क्लियर टू यू स्टूडेंट? यस सर. नाउ वी आर मूविंग ऑन द नेक्स्ट प्रॉपर्टीज. द नेम इज सोनोरस. सोनो का मीन क्या होता है? सोनोरस, साउंड. यू हैव टू रिमेंबर दैट. सोनोरस मीन्स साउंड. सो मेटल्स आर सोनोरस, मीनिंग ऑफ दैट दे विल प्रोड्यूस द साउंड when we will be beat up, when we will be strike them. अगर हम उनको स्ट्राइक करेंगे, कहीं बीट करेंगे, तो वहां पर वो साउंड प्रोड्यूस करेंगे. एंड दैट्स व्हाई वी यूज जनरली मेटल्स इन द रिंगिंग साउंड व्हेन वी स्ट्राइक देम. जो भी हमारे रिंगिंग साउंड होते हैं वो हमारे मेटल्स ही प्रोड्यूस करते हैं. अगर कोई मेटल्स फ्लोर पे गिर जाता है, यानी कि अगर आप सिक्का भी, कॉइंस भी अगर आप गिरोगे तो काफी ज्यादा साउंड करेगा. अगर कोई बर्तन गिर गया तो बहुत ज्यादा साउंड करेगा, होता है ना? क्यों? क्योंकि उनके अंदर एबिलिटी है साउंड को ज्यादा प्रोड्यूस करने की. एंड आई थिंक वी हैड ऑलरेडी डिस्कस, जो साउंड चैप्टर्स के अंदर हमने ये भी डिस्कस किया था, साउंड पढ़ा था ना हमने, तो उसमें पढ़ा था जो वाइब्रेशंस पे डिपेंड करता है. यानी कि मेटल्स ज्यादा स्ट्रांग है तो वो ज्यादा वाइब्रेट करते हैं कंपेरेटिवली नॉन मेटल्स के. सो दे हैव ए सोनोरस प्रॉपर्टीज विच अलाउ देम टू मेक हाई वाइब्रेशंस और मोर वाइब्रेशंस कंपेरेटिवली नॉन मेटल्स. तो आप दो सब्सटेंस लो, एक मेटल्स और एक नॉन मेटल्स. आप दोनों को छोड़ोगे कुछ सेम हाइट से, तो उनमें से जो मेटल्स का सब्सटेंस बना होगा वो ज्यादा साउंड प्रोड्यूस करेगा. इज इट क्लियर टू यू स्टूडेंट? डू यू हैव एनी क्वेश्चंस? नो सर. ओके ओके. सो द नेक्स्ट इज यू विल बी सी. यस सर. इफ यू हैव क्वेश्चन यू कैन आस्क. Okay, if you will be see, the metal are sonorous, so they are using in the making of bells. So, जो bells होती हैं, जो भी हमारी घंटियां होती हैं, वो हमारी metals की ही बनती हैं, क्योंकि इनकी अंदर ही properties है metals के अंदर जो ज्यादा sound produce करे. Non metals are non sonorous, they will not use in the making, they will not make the ringing sound. जब हम इनको strike करेंगे तो sound तो बनाते हैं ये, but ringing sound नहीं होता, sharp sound जिसको बोल देते हैं. ठीक है, अगर आप लकड़ी का टुकड़ा लो और एक थोड़ा लोहे का टुकड़ा लो, आप दोनों को छोड़ोगे, या कॉइंस भी एग्जांपल ले सकते हैं, छोटे छोटे से कॉइंस ले लेना, एक वुड का ले लेना छोटा सा पीस और एक कॉइंस ले लेना, आप दोनों को स्ट्राइक करोगे सेम हाइट से, तो साउंड कॉइंस में ज्यादा प्रोड्यूस होगा कंपेरेटिवली वुड वाले जो पार्टिकल्स जो पीस लिया है हमने, क्योंकि वो हमारा नॉन मेटल्स का है, वहां वाइब्रेशन कम हो रही है, उसका रिंगिंग साउंड लेस होगा. आई थिंक इट्स क्लियर. नाउ वी आर मूविंग ऑन द नेक्स्ट प्रॉपर्टीज. द नेम इज हार्डनेस. We already know strength is depend on the hardness. Metals are generally hard. काफी ज्यादा hard होते हैं. They cannot easily cut. हम इनको चाकू से, we cannot cut them by the knives. Okay? हम इनको चाकू से नहीं काट सकते. If you will be see, there are only exceptions like the sodium metal that are very soft and it can be cut with the knife. But other animals like the irons, aluminiums, all these things, you cannot cut them by the knife. So, हम बोलते हैं इनको मेटल्स हार्ड हैं, नॉन मेटल्स सॉफ्ट हैं. मोस्ट ऑफ द नॉन मेटल्स कैन बी कट इजिली विद द नाइफ लाइक द सोडियम पोटेशियम. सो वी विल बी डिस्कस हियर सम एक्सेप्शंस. वी नो देयर इज अ सोडियम मेटल्स विच कैन इजिली कट बाय द नाइफ. तो सभी मेटल्स हार्ड है बट हमारा सोडियम काफी सॉफ्ट है, तो ये एक एक्सेप्शन हो गया. इसी तरह से अगर हम यहां देखेंगे कि मोस्ट ऑफ द जो हमारे नॉन मेटल्स हैं वो काफी कैसे हैं, सॉफ्ट हैं, इजीली ब्रेक हो जाते हैं. ओके यस आरुष, डू यू हैव क्वेश्चंस? सोडियम का मतलब नमक होता है ना? नो, सोडियम हमारा सॉल्ट में प्रेजेंट होता है, लेकिन हमारा जो सोडियम होता है वो मेटल्स होता है, काफी ज्यादा रिएक्टिव होता है. लैब के अंदर इसको केरोसिन ऑयल के अंदर हम डिप करके रखते हैं, क्योंकि अगर हम इसको जैसे ही बाहर निकालते हैं वो फायर स्क्रैच कर लेगा, वो काफी जल्दी से बर्न हो जाएगा. बट सोडियम हमारा प्रेजेंट होता है सॉल्ट में, आयन की फॉर्म के अंदर प्रेजेंट होता है. ओके तो वहां पर जब हम एलिमेंट्स की बात करते हैं, छोटे छोटे एटम्स की बात करते हैं, तो वो उसकी फॉर्म में प्रेजेंट होता है, मेटल्स की फॉर्म में प्रेजेंट नहीं होता. ओके
तो यानी कि वहां पर प्योर सोडियम नहीं होता, वहां पर दूसरे सब्सटेंस भी प्रोड्यूस। सो यू विल बी सी हियर्स द मोस्ट ऑफ द नॉन मेटल्स दे आर द क्वाइटली सॉफ्ट, ये काफी ज्यादा सॉफ्ट होते हैं, बट यहाँ पर भी हमारा एक क्या है एक्सेप्शन से, एक्सेप्शन क्या है डायमंड, डायमंड इज हार्डेस्ट नेचुरल सब्सटेंस नोन। सो यहाँ पर एक्सेप्शन क्या है कि नॉन मेटल सॉफ्ट हैं, इजिली कट हो जाएंगे, बट हमारे पास जो डायमंड है ये एक एक्सेप्शन से, ये इजिली कट नहीं होगा, ना ही नाइफ से, ना ही किसी चीज से, क्योंकि काफी टफ है, काफी हार्ड है। और मेटल्स के अंदर हमने क्या एक्सेप्शन देखा कि सभी मेटल स्ट्रॉन्ग हैं, वो इजिली कट नहीं होंगे, बट सोडियम कैन इजिली कट, दैट आर द गिवन। ये सोडियम्स का एग्जाम्पल दे रखा है, ये मोस्टली केरोसिन ऑयल के अंदर हम डिप करते हैं, काफी ये ज्यादा हार्मफुल होता है, हार्मफुल कहते हैं ये इट कैन इजिली बर्न आउट, इसका जो बॉइलिंग पॉइंट होता है वो काफी ज्यादा लो होता है। जैसे हम इसको रूम टेम्परेचर पे रखेंगे ये ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन कर लेता है और आग इसमें से जलने लगती है। ओके स्टूडेंट, सो वी डिस्कस सम एक्सेप्शन केस, नाउ वी विल बी कंपेरिजन द बोथ फिजिकल एंड फिजिकल प्रॉपर्टीज ऑफ द मेटल एंड नॉन मेटल। सो यू विल बी रीड अबाउट दिस, हमने इसको डिस्कस कर लिया है, अगर आपको कोई दिक्कत आएगी देन यू विल आस्क मी। You will also read these problems. The two reason believing the copper is a metal, sulfur is non-metal. So, kya aap isko reason doge? Because metal will show the metallic properties. It is a malleable. It is a ductile because we use it in the making of utensils and we use also it in the making of electrical wires. But sulfur does not show these properties. So that's why we call it that is a non-metal. Is it clear to you, student? Is there any doubt? No, sir. Yes. Do you have? Yes, you can, sir. Clear. It's clear. If you have any doubt questions, clear, sir. Okay. So from the next class, we will be discuss the chemical properties of metal and the non-metals. So, अभी हमने क्या discuss किया? Physical properties. तो अभी physical properties को आपको पढ़ना है, ठीक है? और उसके बाद हम केमिकल प्रॉपर्टीज को डिस्कस करेंगे इन नेक्स्ट क्लास के अंदर, एंड इफ यू विल गेट एनी डाउट देन यू विल टेक्स्ट मी। ओके, सो आई थिंक आई शुड हैव टू बाइंड अप, सो थैंक यू स्टूडेंट। थैंक यू सर। थैंक यू स्टूडेंट।